जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, आसपास के लोग बदलेंगे, हालात बदलेंगे, ये दुनिया बदलेगी, लेकिन एक चीज कभी नहीं बदलेगी। तुम्हारे लिए मेरा प्यार ये बढ़ता ही जा रहा है। कीर्ति, कभी लगता है कि शैलू शायद मेरी हो ही नहीं पाएगी। पता नहीं मैं जीत रहा हूं या हार रहा हूं।